उस समय जब पृथ्वी खतरे में थी, जल, पृथ्वी, सूर्य, अग्नि और वायु, ये 5 एलिमेंट्स एक रक्षक बनाने के लिए एक साथ आए। प्रकृति के रक्षक चौधरी साहब। मैं प्रकृति के सार से बना हूं और मैं इसकी रक्षा करूंगा। जैसे जैसे इंसान लापरवाह होते गए, प्रकृति को नुकसान होता गया। जंगल कटते गए, महासागर कचरे से भर गए और आकाश प्रदूषण से काला होता गया। बस बहुत हुआ। धरती पुकार रही है और मुझे अब कुछ करना होगा। आप तरक्की को नहीं रोक सकते चौधरी साहब। प्रकृति हमारे इस्तेमाल के लिए एक संसाधन है। तरक्की का मतलब विनाश नहीं होता। मैं यहां संतुलन बनाने आया हूं। जल की शक्ति से चौधरी साहब ने उन मशीनों को रोक दिया जो पवित्र झील के लिए खतरा थी। धरती की ताकत ने उन्हें मशीनों को तोड़ने और जमीन को ठीक करने की शक्ति दी। अग्नि ने जमीन को शुद्ध किया, जहरीले पदार्थों को जलाकर राख कर दिया और सूर्य की तेज ऊर्जा से धरती पर जीवन वापस लौट आया। हमें नहीं पता था। हमें लगा कि हम बस अपना काम कर रहे हैं। अब से हम प्रकृति के साथ मिलकर काम करेंगे, उसके खिलाफ नहीं। कभी भी बदलने में देर नहीं होती। साथ मिलकर हम इस धरती की रक्षा कर सकते हैं। चौधरी साहब का मिशन दूर दूर तक फैल गया। वह आशा के प्रतीक बन गए, लोगों को अपने आसपास की दुनिया की देखभाल करने के लिए प्रेरित करते हुए। ये धरती हमारा घर है। मैं हमेशा इसकी रक्षा के लिए यहां रहूंगा, लेकिन साथ मिलकर हम एक चेंज ला सकते हैं। जब तक हवा बहती है, पानी बहता है, सूरज चमकता है और धरती मजबूत खड़ी है, चौधरी साहब प्रकृति की रक्षा करेंगे और आप भी कर सकते हैं। चलो मिलकर अपने ग्रह की रक्षा करते हैं। आज आप क्या चेंज लाएंगे?